दोस्तों चैलेंज तो बहुत देखे होंगे आपने, लेकिन ऐसा चैलेंज कभी नहीं देखा होगा। दरअसल ढेर सारी उलझी हुई वायरों के बीच ढेर सारा सामान लटका दिया जाता है। उन सामानों में एक आईफोन भी लटका दिया जाता है। सब लोग अपनी किस्मत आजमाने के लिए एक एक वायर को काट रहे हैं, लेकिन ये क्या आईफोन तो किसी में नहीं मिल रहा है। आपको क्या लगता है कि क्या आईफोन किसी को मिलेगा या नहीं? अगर आप भी इंडिया और पाकिस्तान में से मेरी तरह इंडिया से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में आई लव इंडिया जरूर लिखें। दोस्तों इस गेम में किसी की तो किस्मत चमकने ही वाली थी और वैसा ही हुआ। सभी अपनी कोशिश करके हार गए। तब ये लड़की आगे आती है और वो जिस वायर को काटती है उस वायर में आईफोन लटका हुआ होता है और इस तरह से वो अब इस आईफोन को जीत जाती है।